अमेज़न जंगल, जहां जाना मौत के मुंह में जाने के समान है। इस जंगल को हार्ट ऑफ द अर्थ भी कहा जाता है, क्योंकि धरती के कुल ऑक्सीजन का 20% हिस्सा इसी जंगल से प्राप्त होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह जंगल 70 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी विशालता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि यह अकेला जंगल कुल 9 देशों की सीमाओं को छूता है। इस विशाल जंगल में पेड़ पौधों की 16,000 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं, जबकि 25 लाख से अधिक कीड़ों की प्रजातियों का वास है। और अमेज़न के जंगल में एनाकोंडा जैसे जहरीले सांप, पिराहाना जैसी खतरनाक मछलियां और जानलेवा बीमारियां फैलाने वाली चमगादड़ भी इसी जंगल में पाई जाती है। इस जंगल में न जाने और भी कितने रहस्य छिपे हुए हैं, जो आज तक हम इंसानों से बिल्कुल परे हैं। क्या आप इस खूबसूरत जंगल की सैर करना चाहोगे? कमेंट करके